आइए दोस्तों बात करते हैं आज के ताज़ा मौसम समाचार वेदर न्यूज़ अलर्ट को लेकर के। छत्तीसगढ़ में अगले 24 घंटों तक कैसा रहेगा मौसमी जज, यानी कि किस जिले में कम बारिश होगी, अधिक बारिश होगी, तापमान टेम्परेचर में क्या परिवर्तन हुआ है, ये सभी डिटेल्स हम आपको इस वीडियो में बताने वाले। तो चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं खबरों की ओर। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जिन जिलों में गरज चमक के साथ बिजली गिरने या वज्रपात होने की संभावना है उन जिलों का नाम, उसमें से जिलों का नाम है जशपुर और रायगढ़। जशपुर और रायगढ़ में गरज चमक के साथ बिजली गिरने या वज्रपात होने की संभावना बताई गई है। वही तापमान टेम्परेचर की बात की जाए तो दोस्तों अधिक टेम्परेचर वाला जिला है रायपुर, जहां 30 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर रहेगी। कम टेम्परेचर की बात की जाए तो कम टेम्परेचर वाला जिला है अंबिकापुर, जहां 25 डिग्री सेल्सियस तक आज तापमान रहेगी। ओके, इसी के साथ हवा की गति की बात की जाए तो दोस्तों अधिक हवा चलने वाला जिला है रायपुर, जहां 61 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलेगी। कम हवा चलने वाला क्षेत्र है कोरबा मुंगेली। कोरबा और मुंगेली में 11 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा चलेगी। अब बात करते हैं बारिश की, तो जहां बूंदाबांदी बारिश होगी उन क्षेत्रों का नाम है मुंगेली, गौरेला, पिंडमरवाही जिला, रायपुर, दुर्ग, बालोद, कांकेर, कोंडागांव और दंतेवाड़ा। जी हाँ फ्रेंड, इन सभी जिलों में बूंदाबांदी बारिश होगी। वहीं हल्की बारिश की क्षेत्र की बात की जाए तो दोस्तों हल्की बारिश वाला क्षेत्र है बिलासपुर, महासमुंद, बलौदाबाजार, राजनांदगांव, नारायणपुर और जगदलपुर। इन सभी जिलों में हल्की बारिश होगी। कुछ ऐसे भी क्षेत्र हैं दोस्तों जहां बादल तो छाए रहेंगे लेकिन बारिश होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है। उन क्षेत्रों का नाम है जांजगीर चांपा, धमतरी, गरियाबंद, कवर्धा, बेमेतरा, बीजापुर और सुकमा। इन सभी जिलों में बादल तो छाए रहेंगे लेकिन बारिश बिल्कुल भी नहीं होगी। साथ ही दोस्तों बता दें कि मध्यम से बारिश होने वाला है उन क्षेत्रों का नाम तो बलरामपुर, अंबिकापुर, सूरजपुर, कोरबा और रायगढ़। इन सभी जिलों में मध्यम से बारिश होगी। इसी के साथ दोस्तों भारी बारिश वाला क्षेत्र है जशपुर और कोरिया। जशपुर और कोरिया में आज भारी बारिश की संभावना बताई गई है। साथ ही दोस्तों अब अति से भारी वर्षा होने वाला क्षेत्र है, तो मौसम के पूर्वानुमान के मुताबिक आज किसी भी जिले में अति से भारी बारिश होने की संभावना नहीं बताई गई है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, अच्छी नहीं लगी हो तो डिसलाइक करना, पर अपना फीडबैक हमें ज़रूर देना। तो ये रहा दोस्तों छत्तीसगढ़ के सभी जिलों का मौसम से जुड़ी जानकारी। अगर इसमें से आपका किसी भी जिला छूटा हो तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए, ताकि हम आपके भी जिले की मौसम से जुड़ी पूरी जानकारी देने की कोशिश करेंगे। ओके सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे CG 36 न्यूज़ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।